टिंग टोंग टिंग टोंग, बाहर आया है कोई? घर पे आया कोई, घर पे कोई आया। टिंग टोंग टिंग टोंग। हेलो हेलो। हेलो गाइस, व्हाट आर यू डूइंग हियर? नींद कर रहे हो? ओ, और कौन है आपके घर में? और कौन आया है? गुड़िया आई है और पापा आए हैं। क्या कर रहे हो आप? नींद कर रहे हैं। हम्म, अच्छा। पापा को चेक करो। खाना खा लिया? पापा क्या, पापा की ठीक है तबीयत? ठीक है पापा की? क्या हुआ? ओहो, खांसी आ रही है। ओहो, खांसी आ रही है। चेक कर लो यार जल्दी से। अब डॉक्टर को दिखाया आपने? डॉक्टर को? दिस इज योर। हेलो गाइस, चेक तो कर दो पापा को। ठीक ठीक है पापा? तो फिर चेक तो कर लो। चेक डॉक्टर, डॉक्टर प्लीज चेक मी। ओ, खांसी आ रही है। डॉक्टर प्लीज गिव मी सम मेडिसिन। हाँ डॉक्टर, प्लीज डॉक्टर। डॉक्टर बोलिए, आप बोलिए। हमको कोई दवाई दे दो आप। मेरा फीवर चेक करो डॉक्टर। यहाँ नहीं, यहाँ नहीं आप। ओ, देखो फीवर आया है। अच्छा, टीथ चेक को। टीथ भी पेन कर रहा है मेरा। टीथ पेन कर रहे हैं। ये वाला आया। हाँ, अब मेरी ये पेन कर रहा है, इसको चेक करो। थैंक यू डॉक्टर, थैंक यू। मैं ठीक हो गया। अब मुझे खांसी आ रही है। चेक करो। आप लेटना पड़ेगा ना आपको फिर। ओके ओके। राधिया, आपको फीवर चेक करना पड़ेगा। राधिया प्लीज स्लीप। ओके। ओह माय गॉड, आपको तो बहुत तेज फीवर है। ओह माय गॉड, आपको तो शो मी योर टीथ। ओह माय गॉड, शो मी योर टंग। ओह माय गॉड, आपका टीथ तो खराब हो रहा है। ओह माय गॉड, शो मी योर नो ईयर। शो मी योर ईयर।
खांसी है। ओके फीवर चेक करें एक बार आपको। Oh my टी God, टी टी आपको टी तो टी fever नहीं टी। है। आप बिल्कुल ठीक हो, आप घर जाइए। थैंक यू। आप ठीक हो, थैंक यू। आप ये टेबलेट सुबह शाम 2 टाइम खाना। ये लो, खा लो 2 टेबलेट। खांसी आ रहा है। आप ठीक हो, ठीक हो आप, थैंक यू। बस चलते हैं। प्लीज सब्सक्राइब मी।